الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وأزواجه وأصحابه أجمعين. أما بعد، آج ہم جس موضوع پہ بات کریں گے وہ ہے سیرت حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ. عائشہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے، آپ کا لقب صدیقہ ہے اور حمیرہ ہے. آپ کا خطاب ام المؤمنین ہے، آپ کی کنیت ام عبداللہ ہے. حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے بنت صدیق سے بھی خطاب فرمایا ہے. سیدنا عبداللہ سیدنا عائشہ کے بانجے، یعنی آپ کی بہن سیدہ اسما کے صاحبزادے تھے، جو زیادہ تر اپنے باپ کی نسبت سے عبداللہ بن زبیر کے نام سے مشہور ہیں. عرب میں کنیت شرافت کا نشان ہے. چونکہ سیدہ عائشہ کی اولاد نہ تھی، اس لیے کوئی کنیت بھی نہ تھی. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حسرت کے ساتھ عرض دراز ہوئی کہ اور بیویوں نے تو اپنی سابقہ اولاد کے ناموں پر اپنی اپنی کنیت رکھ لی ہے، میں اپنی کنیت کس کے نام پر رکھوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے بانجی عبداللہ کے نام پر. چنانچہ اسی دن سے ام عبداللہ سیدہ عائشہ کی کنیت قرار پائی. سیدہ عائشہ کے والد کا نام عبداللہ ابو بکر کنیت اور صدیق لقب تھا. سیدہ عائشہ کی ماں کا نام ام رومان تھا. غیر معمولی جو اشخاص ہوتے ہیں ان کا بچپن جو ہے وہی خاص ہوتا ہے. عام بچوں سے ہٹ کر ان کی حرکات و سکنات اور نشو نما میں کافی فرق ہوتا ہے، ممتاز ہوتی ہے. اسی اعتبار سے دیکھا جائے تو حضرت عائشہ کا بچپن جو ہے وہ بھی کھیلنے کے اعتبار سے دیکھیں تو بچوں جیسا بھی تھا، لیکن فقہی اعتبار سے دیکھیں، سمجھ بوجھ کے اعتبار سے دیکھیں تو آپ بہت سے بچوں سے آگے تھیں، بہت ذہین تھیں اور بات کو بہت باریکی کے ساتھ سمجھتی تھیں. بچپن ہی سے ہر انداز سے سعادت اور بلندی کے آثار جو ہے وہ نمایاں ہوتے تھے. حالانکہ آپ کو کھیلنا بھی بہت پسند تھا، اور ہمیں روایات میں ملتا ہے کہ سیدہ عائشہ جو ہیں وہ گڑیوں کے ساتھ بہت کھیلنا پسند کرتی تھیں، اور ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ آپ کو دو کھیل بہت پسند تھے، گڑیوں سے کھیلنا اور دوسرا جھولا جھولنا. اور آتا ہے کہ محلے کی جو بچیاں تھیں وہ آپ کے پاس جمع رہتی اور اکثر آپ ان کے ساتھ کھیلا کرتی. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ سجدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھیلتی، ارد گرد کی سہیلیوں کا ہجوم ہوتا اور اتفاقا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچ جاتے تو وہ جلدی سے گڑیوں کو چھپا لیتی. سہیلیاں بھی آپ کو دیکھ کر ادھر ادھر چھپ جاتی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے چونکہ خاص محبت رکھتے تھے اور ان کے کھیل کو برا نہیں سمجھتے تھے، اس لیے لڑکیوں کو پھر بلا کر سیدہ عائشہ کے ساتھ کھیلنے کو کہتے. تمام کھیلوں میں ان کو دو کھیل سب سے زیادہ مرغوب تھے، پسند تھے، ایک گڑیا سے کھیلنا اور دوسرا جھولا جھولنا. ایک مرتبہ سیدہ عائشہ گڑیوں سے کھیل رہی تھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ کے، گڑیوں میں ایک گھوڑا بھی تھا جس کے دائیں بائیں دو پر لگے ہوئے تھے. آپ نے پوچھا، عائشہ یہ کیا ہے؟ جواب دیا کہ گھوڑا ہے. آپ نے فرمایا کہ گھوڑوں کے تو پر نہیں ہوتے. انہوں نے جواب دیا کہ سلیمان علیہ السلام کے گھوڑوں کے تو پر ہوتے تھے. آپ اس پر بے ساختہ پن کے جواب پر مسکرا دیے. اور اس واقعے سے سجدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی فطری حاضر جوابی اور مذہبی واقفیت کا بھی اندازہ ہوتا ہے. عموماً ہر زمانے کے بچوں کا وہی حال ہوتا ہے جو آج کل کے بچوں کا ہے، کہ 7-8 برس تک انہیں کسی بات کا پوچھ نہیں ہوتا، نہ اور کسی بات کی تہ تک پہنچتے ہیں. لیکن سیدہ عائشہ لڑکپن ہی سے ایک خاص اکیلے کی صلاحیت رکھتی تھیں اور روایات بھی کرتی تھیں، اور جو احکامات تھے روایات سے احکامات جو ہیں وہ بھی مستبد کرتی تھیں، یعنی نکالتی تھیں کہ اس حکم یعنی اس معاملے سے اور کون کون سے احکامات جو ہیں وہ نکل سکتے ہیں. لڑکپن کے کھیل کود میں بھی اگر کوئی آیت ان کے کانوں میں پڑ جاتی تھی تو ان کو یاد رکھتی تھی. فرمایا کرتی تھی کہ مکہ میں یہ آیت بل الساعۃ موعدہم والساعۃ ادھا وامر، سورہ القمر کی آیت ہے، نازل ہوئی تو میں کھیل رہی تھی. ہجرت کے وقت ان کا سن 8 برس کا تھا، لیکن اس کم سنی اور کم عمری میں بھی ہوش مندی اور قوت حافظہ کا یہ حال تھا کہ ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام واقعات جزیات کے ساتھ ان کو یاد تھے. اس سے بڑھ کر کسی صحابی نے ہجرت کا واقعہ جو ہے وہ اس طرح سے بیان نہیں کیا جیسے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا. آپ کی شادی کے حوالے سے اگر بات کریں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلی بیوی سیدہ خدیجہ بنت خویلد ہیں. آپ کا سن شریف اس وقت 55 برس کا تھا اور سیدہ خدیجہ جو ہیں 40 برس کی تھیں، 25 سوری آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ 25 کے تھے.
और हजरत खदीजा 40 वर्ष की थी। इसके बाद वो 25 वर्ष तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सोहबत में रहीं। रमजान 10 नबुवत में हिजरत से 3 वर्ष पहले उन्होंने वफात पाई। इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जो है वो 50 वर्ष थी और सईदा खदीजा जो है वो 65 वर्ष की थी। इस्लाम में बीवी का जो दर्जा होना चाहिए वो इससे जाहिर होता है कि दुनिया में अपने अजीज शोहर के बाद सईदा खदीजा दूसरी मुसलमान थी। तन्हाई के इस्तराब में, मुसीबतों के हुजूब में और सतम घरियों के तरातुम में हर जगह वो अपने मुकद्दस शोहर के साथ थी, उनकी ढारस बंधाती। वो हर ऐसे मौके पर आपको तस्कीन देती हैं, आपके साथ हमदर्दी करती हैं और आपकी मुसीबतों में आपका हाथ बटाती थी। अब ऐसी रफीको गम गुसार बीवी की वफात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मलूल रहा करते, तन्हाई के गम में रहते। जान निसारों को इसकी बड़ी फिक्र लाहक हुई जब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी हालत देखी। सईदना उस्मान बिन मज़ून जो कि एक मशहूर सहाबी हैं, उनकी बीवी सईदा खोला बिनते हकीम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आईं और अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल आप दूसरा निकाह कर लें। आपने फरमाया किससे? सईदा खोला ने कहा बेवा और कुंवारी दोनों तरह की लड़कियां मौजूद हैं, जिसको आप पसंद फरमाएं इसके मुतालिक जो है वो गुफ्तगू की जाए। फरमाया वो कौन है? सईदा खोला ने कहा बेवा तो सौदा बिनते जमा है और कुंवारी सैयदना अबू बकर की बेटी आयशा है। अर्शाद हुआ कि बेहतर है तुम इनकी निस्बत गुफ्तगू करो। सईदा खोला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी पाकर सईदना अबू बकर के घर आई और उनसे तस्करा किया। जाहिलियत का दस्तूर था कि जिस तरह सगे भाइयों की औलाद से निकाह जायज नहीं था, इसी तरह से मुंह बोले भाइयों से भी जो है वो उनकी औलाद से भी शादी नहीं की जाती थी। इसी बिना पर सईदना अबू बकर ने कहा कि खोला आयशा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भतीजी हैं, आपका उससे उनसे निकाह किस तरह हो सकता है? यानी कि अबू बकर सदीक जो है वो अभी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भाई थे, मुंह बोले भाई, यानी दोस्ती थी बहुत ज्यादा। तो इस बिना पर उन्होंने कहा कि मेरी बेटी जो है वो तो उनकी भतीजी हुई। तो आपने फरमाया कि अबू बकर मेरे दीनी भाई हैं और इस किस्म के भाइयों की औलाद से निकाह जायज है। सैयदना अबू बकर को जब ये मालूम हुआ तो उन्होंने कबूल कर लिया। लेकिन इससे पहले सईदा आयशा जुबैर बिन मुतम के बेटे से मंसूब हो चुकी थी, इसलिए उनसे भी पूछना जरूरी था। सईदा अबू बकर ने जुबैर से जाकर पूछा कि तुमने आयशा की निस्बत अपने बेटे से की थी, अब क्या कहते हो? जुबैर ने अपनी बीवी से पूछा। जुबैर का खानदान अभी इस्लाम से आशना नहीं हुआ था, इसकी बीवी ने कहा अगर ये लड़की हमारे घर आ गई तो हमारा बच्चा बददीन हो जाएगा, हमको ये बात मंजूर नहीं। यानी कि उस वक्त तो ये समझते थे ना, जिसने इस्लाम कबूल कर लिया वो कह रहे थे ये बददीन हो रहे हैं। तो इसी निस्बत से उन्होंने कहा कि चूंकि आयशा भी मुसलमान हो चुकी थी, घराना मुसलमान हो चुका था, तो उन्होंने कहा कि हमारे घर आए तो हमारे बच्चों को भी बददीन कर देंगी। सीधा आयशा कमसन बच्ची थी, कभी कभी बचपन के तकाजे से माँ के खिलाफ मतलब कोई अमल भी कर जाती थी तो माँ जो है वो सजा देती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हाल में देखते तो रंज होता। इस बिना पर सईदा उम्मे रुमान से ताकीद फरमाती थी कि जरा मेरी खातिर इसको सताना नहीं। एक बार आप सईदना अबू बकर के घर तशरीफ लाए तो देखा कि हज़रत आयशा कवार से लगकर रो रही हैं। आपने सईदा उम्मे रुमान से कहा कि तुमने मेरी बात का लिहाज नहीं किया? उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह ये बाप से मेरी बात जाकर लगाती हैं, यानी शिकायतें करती हैं। आपने फरमाया जो कुछ भी करें लेकिन इसको सताओ नहीं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो कितना अहम दिली वाला मामला जो है वो आयशा से किया। हदीस मुबारक में आता है कि निकाह से पहले रसूलुल्लाह ने ख्वाब में देखा था कि एक फरिश्ता रेशम के कपड़े में लुपेट कर आपके सामने कोई चीज पेश कर रहा है। पूछा क्या है? जवाब दिया कि आपकी बीवी है। आपने जब खोल कर देखा तो उसमें हजरत आयशा थी। सईदा आयशा का जब निकाह हुआ तो उस वक्त वो 6 वर्ष की थी। इस कमसनी की शादी का असल मंशा नबुवत और खिलाफत के दरमियान ताल्लुकात की मजबूती थी। बहरहाल इस कमसनी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सईदा आयशा को अपनी ज़ौजियत में कबूल करना इस बात की सरी दलील है कि लड़कपन ही से इनमें नशोनुमा, ज़कावत, नुक्ता रसी के आसार नुमायाँ थे। सईदा अतिया सईदा आयशा के निकाह का वाक्य इस सादगी से बयान करती हैं कि सईदा आयशा लड़कियों के साथ खेल रही थी, उनको बुलाया गया और उन्हें अच्छा लिबास पहना दिया गया, तैयार किया गया और हज़रत अबू बकर सदीक ने निकाह पढ़ा दिया। मुसलमान औरत की शादी सिर्फ इसी कदर एहतमाम चाहती है, लेकिन आज हमारी सोसाइटी में जो है वो इतना कुछ उसमें ऐड कर दिया गया है, इर्द गिर्द से लेकर और ऐसी रसूमात जो है वो शामिल कर दी गई हैं कि गरीब माँ बाप के लिए अपनी बेटी को ब्याहना मुश्किल हो गया। तो ये सिर्फ हमारी ही खराफात का इजाफा है, वरना इस्लाम तो बहुत आसान शादी जो है निकाह को जो है वो प्रमोट करता है। आयशा कहती है कि जब मेरा निकाह हुआ तो मुझको खबर तक न हुई कि मेरा निकाह हो गया। जब मेरी वालदा ने बाहर निकलने में रोक टोक शुरू की तब मैं समझी कि मेरा निकाह हो गया। इसके बाद मेरी वालदा ने मुझे समझा भी दिया। दिन सारी रवायत है कि 400 दिरहम मेहर मुकर्रर हुआ था,
लेकिन इब्ने साद की एक दूसरी रवायत है जो खुद सैयद आयशा से मरवी है, उनका मेहर 12 उकिया और एक मश था, यानी 500 दिरहम, जिसके तकरीबन 100 रुपये हुए। सही मुस्लिम में सैयद आयशा से मरवी है कि अज़वाजे मुतहरात रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन का मेहर अमूमन 500 दिरहम होता था। तो मेहर जो है वो इस्तात के मुताबिक रखा जा सकता है, ये देने वाले पर है कि वो कैसी उसकी इस्तात है, उसकी कोशिश के मुताबिक जो मेहर मुकर्रर किया जा सकता है, कम से कम भी हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा भी हो सकता है। उम्मुल मोमिनीन सैयद आयशा ने बचपन से जवानी तक का जमाना इज़ात अक्दस की सोहबत में बसर किया, जो दुनिया में मकार में इखलाक की तकमील के लिए आए थे, जिसका असर सैयदा आयशा पर भी था। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कहा गया था कि इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, तो ऐसे शख्स की तबीयत दामे जब हज़रत आयशा ने तबीयत पाई तो वो भी बहुत पहले से भी ज्यादा निखर गई। सैयदना आयशा का अखलाकी मरतबा नहायत बुलंद था, नहायत संजीदा, त्याज काने, इबादत गुजार और रहम दिल थी। यहाँ पर थोड़ा सा ये अलग से एक आप कह लें कि एक चीज है कि औरत हो और वो कनात पसंद हो, तो कुछ लोग कहते हैं कि ये दो मुतजाद मफहूम है कि औरत बहुत ऐसी कम औरतें होती हैं जो कनात पसंद हो। तो ये हदीस में आता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने दोजख में सबसे ज्यादा औरतों को देखा, जब वजह पूछी तो उनकी वजह यही बताई कि वो शोहरों की नाशुक्री करने की वजह से दोजख में होती हैं, कि शोहर जो है उनके लिए इतना कुछ करते हैं लेकिन उनकी अगर एक बात ना मानी जाए तो वो फौरन से नाशुक्री करने लगती हैं। लेकिन सैयद आयशा की जात में वो दोनों मुजमा थी, यानी कि आप शुक्र गुजार भी थी और कनात पसंद भी थी। उन्होंने अपनी अज़दवाजी जिंदगी जिस हसरत और फिक्र फाका से बसर की, वो आप भी जानते हैं कि हमें रवायात में मिलता है कि हज़रत आयशा बयान करती हैं कि 3-3 दिन ऐसा हो गुजरते थे कि हमारे घर में चूल्हा नहीं चलता था, और कई रातें ऐसी गुजर जाती थी कि हमारे घर में चिराग नहीं जलता था। यानी कि अपनी जात के लिए बहुत कम इस्तेमाल किया, जो भी चीज़ आती उसे सबको खैरात कर देते और खुद जो है वो फिक्र फाका की जो है वो जिंदगी बसर की। शोहर की अतात के हवाले से बात करें तो हज़रत आयशा जो है बहुत ही अतात गुजार थी और फरमा बरदारी करने वाली, हमेशा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी के लिए कोशा रहती। अगर ज़रा भी आपके चेहरे पर हुज़्न व मलाल आता तो आप जो है बेकरार हो जाती, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कराबत दारों का भी इतना ख्याल था कि उनकी कोई बात ना टालती थी, और बुराइयों से जो है वो आप बचती, कभी किसी की बुराई नहीं की थी। इनकी रवायतों की तादाद हजारों तक है, मगर इस दफ्तर में किसी शख्स की तोहीन या बदगुई का एक हर्फ भी नहीं है। सौकरों को बुरा कहना औरतों की खसूसियत है, लेकिन हजरत आयशा जो है कशादा पेशानी से अपने सौकरों की खूबियों को भी बयान करती है और उनके फजाइल और मुनाकिब का भी जिक्र करती थी। सैयदना हसन, जिनसे इफक के वाक्य में सैयदा आयशा को सख्त सदमा पहुंचा था, उनकी मजलिस में शरीक होती और उनको बड़ी खुशी से जगह देती, यानी कि उन्होंने उनके साथ एक बुरा रवैया किया था लेकिन उसके बावजूद उनको खुशी से जगा देती। एक दफा सैयदना हसन आए और अपना एक कसीदा सुनाने लगे। इसके एक शेर का मतलब ये था कि वो बोली बाली औरतों पर तोहमत नहीं लगाती। सैयदना आयशा को इफक का वाकया याद आ गया, इस पर सिर्फ इसी कदर फरमाया कि लेकिन तुम ऐसे नहीं हो। बाज अजीजों ने इफक के वाकया में इनकी शिरकत के सबब सैयदना आयशा के सामने सैयदना हसन को बुरा कहना चाहा तो उन्होंने सख्ती से रोका कि इनको बुरा ना कहो, कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मुशरिक शायरों को जवाब दिया करते थे। एक दफा एक शख्स का जिक्र चला, आपने उसको अच्छा नहीं कहा, लोगों ने कहा उम्र मोमिन उसका तो इंतकाल हो गया। ये सुनकर फौरन ही उसकी मगफरत की दुआ मांगी और सबने पूछा कि अभी तो आपने उसको अच्छा नहीं कहा और अभी आप उसकी मगफरत की दुआ मांगती हैं। जवाब देके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मुर्दों को भलाई के सिवा याद ना करो, यानी जो फोत हो जाता है उसने अगर कोई अच्छाई देखी थी तो उसकी अच्छाई को ही याद किया जाए और उसकी जो बुराई है उसे भुला देना चाहिए। किसी का एहसान जो है वो सैयदा आयशा कबूल नहीं करती थी बल्कि उसका मुआवजा दे दिया करती थी। फतुहात में भी आप शिरकत करती हैं। फतुहात इराक के माले गनीमत में मोतियों की एक डिबी आई, आम मुसलमानों की इजाजत से सैयदना उमर ने वो सैयदना आयशा को नजर भेजी। सैयदना आयशा ने डिबिया खोलकर कहा, इलाही मुझे इब्ने खताब का एहसान उठाने के लिए अब जिंदा ना रख। यानी कि उन्होंने इस चीज को मतलब पसंद नहीं किया कि मुझ पर जो है वो सैयदना उमर ने एक एहसान कर दिया और ये मुझ पर तोहफा भेज दिया। अतराफ मुल्क से उनके पास हदी और तोहफे आया करते थे, हुक्म था कि हर तोहफा का मुआवजा जरूर भेजा जाए। जुला बिन आमिर अब के रईस ने कुछ रुपए और कपड़े भेजे, उनको ये कहकर वापस कर देना चाहे कि हम किसी की कोई चीज़ कबूल नहीं करते, लेकिन फिर आपका
एक फरमान याद आ गया तो वापस ले लिया। ये गच्ची एक तरफ हमें ये मिलता है कि तोहफा दे और तोहफा ले, लेकिन हजरत आयशा जो है वो इस चीज से कि मुझ पर किसी का एहसान ना हो तो कोशिश करती थी कि अगर कोई मुझे तोहफा भी देता है तो उसका हदिया जो है वो मुआवजा जो है वो जरूर दे दिया जाए। तो ये आपके लिए खास एक सिफत थी जो आपके अंदर पाई जाती थी। अपने मुंह से अपनी तारीफ पसंद नहीं करती थी। मर्जुल मौत में सैयद इब्ने अब्बास ने इजाजत के लिए आना चाहा, लेकिन वो समझ चुकी थी कि वो आकर मेरी तारीफ करेंगे, इसलिए इजाजत देने में तामुल किया। लोगों ने सिफारिश की तो मंजूर किया, इतफाक ये किया। इतफाकन फिर यही हुआ कि सैयद इब्ने अब्बास ने आकर वाकई तारीफ शुरू की। सुनकर बोली, काश पे पैदा ना हुई होती। यानी कि सामने तारीफ करना जो है उसे मुनाफ़त की भी एक तरह से अलामत कहा जाता है कि बहुत ज्यादा जो तारीफें करने वाला है उसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद नहीं किया था। और एक बार तो ऐसा हुआ था कि एक सहाबी जो है वो बहुत ज्यादा तारीफ कर रहे थे किसी शख्स के बारे में, तो दूसरी सहाबी ने उठकर जो है वो मिट्टी जो है वो उनके ऊपर डालना शुरू कर दी। यानी इतना ज्यादा वो कॉन्शियस होते थे जो बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दी होती थी कि ये चीज़ जो है वो जिसकी तारीफ की जा रही है उसको भी खराब कर सकती है, कि वो अपने आप को बहुत खास समझने लग जाए या उसका ईमानी लेवल खराब हो जाए। और इसमें हिकमतें जो छुपी थी वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। तो इसलिए किसी को सामने जो है हम अप्रिशिएट कर सकते हैं किसी और अंदाज में, लेकिन बहुत ज्यादा तारीफें करना जो है इसे पसंद नहीं किया गया कि किसी के मुंह पे आप उसी के बने रहो। ये अक्सर लोग आपने देखे होंगे ऐसे जो पीठ पीछे तो बुराई कर रहे होते हैं लेकिन सामने इतनी तारीफ कर रहे होते हैं, इतनी तारीफ कर रहे होते हैं, तो ऐसे लोग आप देख सकते हैं कि वो मुनाफिक होते हैं कि सामने कुछ हो रहे हैं पीठ पीछे कुछ हो रहे हैं। तो इसलिए भरोसा नहीं होता जो सामने तारीफ कर रहा है कि वो पीछे भी तारीफ करता है या नहीं। और दूसरा, हमें बहुत ज्यादा इस लिहाज से नहीं होना चाहिए कि हर वक्त कोई हमारी तारीफ ही करता रहे, बल्कि हमें अल्लाह ताला से उम्मीद रखनी चाहिए कि अल्लाह ताला जो है वो हमारी नेकियों को या हमारे अच्छे अमाल को जो है वो कबूल कर ले। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला ने कि अगर इज्जत हक सारी देखी इनका सारी देखी तो आपके अंदर बहुत ज्यादा पाई जाती थी। और वाकया इफक के मौका पर भी सोलह ने बारात की आयतें पढ़कर सुनाई और माँ ने कहा, बेटी शोहर का शुक्रिया अदा करो। बोली, मैं सिर्फ अपने परवरदिगार का शुक्रिया अदा करूंगी जिसने मुझको पाक दामनी और तहारत की इज्जत बख्शी। तवील वाक्य है, सूरह नूर में मौजूद है, आप पढ़ना चाहे तो वहां से जरूर पढ़िएगा। वाक्य इफक जो है बहुत एक दर्दनाक कह ले और दिल दुखाने वाला ये वाक्य है जो दाशा नबी के साथ पेश आया था और मुसलमानों के लिए वो बहुत तकलीफ दह था। तो उस दौरान जो है मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी समझ नहीं आ रहा था कि आयशा सच्ची है या कौन सच्चा है या क्या हो रहा है। तो तब जो है फिर जब हजरत जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हजरत आयशा को नहीं कुछ उनके बारे में नहीं कह रहे थे, हजरत आयशा कह रही थी कि आप मुझ पर यकीन करें और आप कहें कि मैं सच्ची हूँ, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे थे कि अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं। तो उस पर जो है फिर जब आयात नाजिल कर दी तो फिर हजरत आयशा ने कहा कि मैं आपका क्यों शुक्रिया अदा करूँ, मैं तो रब का शुक्रिया अदा करूंगी ना जिसने मेरी इज्जत रखी और मेरी पाक दामनी जो है उसका इजहार किया। तो यहाँ पे हमें पता चलता है कि हजरत आयशा जो है वो खुददार भी थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खफा होती तो आपका नाम लेकर कसम खाना छोड़ देती थी। यानी ये आपका एक महबूबाना अंदाज था जिससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैं पहचान जाता था कि हजरत आयशा जो है इस वक्त मुझसे नाराज हैं। जब वो खुश होती तो कहती हैं, कोई बात करनी होती तो कहते हैं मोहम्मद के रब की कसम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जब वो नाराज होती तो कहती हैं कि इब्राहिम के रब की कसम। तो इस वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहचान जाते थे कि अब कोई दरमियान में कोई लग्जश आ गई है। सिद्ध अब्दुल्ला बिन जुबैर अक्सर अपनी खाला की खिदमत किया करते थे, यानी तोहफे थाप देते थे, और वो प्याज तभी से इसको हमेशा इधर उधर दे दिया करती थी, यानी मतलब आगे दे देती थी। सैयदना इब्न जुबैर ने तंग आकर कहा कि अब इनका हाथ जो है वो रोकना जरूरी है। सैयदना आयशा को ये मालूम हुआ तो कसम खा ली कि अब बांझे की कोई चीज ना छूंगी। लोगों ने बड़ी बड़ी सिफारिशें की और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्ज़ा को दरमियान में डाला, तब जाकर जो है वो साफ हुई। दलेरी के हवाले से बात करें तो हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला नहायत शुजात और दलेर थी। मैदान जंग में आकर खड़ी हो जाती थी। गज़वे अहद में जब मुसलमानों में इस्तराब बरपा था, अपनी पीठ पर मश्क लाद लाद कर जख्मियों को पानी पिलाती। गज़वे खंदक में जब चारों तरफ से मुशरिकीन मुहासरा किए हुए थे और शहर के अंदर यहूदियों के हमला का खौफ था, वो बेखतर कला से निकल कर मुसलमानों के नक्शे जंग का मुआयना करती थी। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लड़ाइयों में भी शिरकत की इजाजत चाहती थी लेकिन वो ना मिली। जंगल जमल में वो जिस शान से फौजों को लाई वो भी इनकी तबी शुजात का सबूत है। और अगर हम आप रजी अल्लाह ताला अन्हु की फियाजी की बात करें तो अखलाक का सबसे मुमताज जौहर इनकी तबी फियाजी और कशादा दस्ती थी। दोनों बहनें सैयदा आयशा और सैयदना आसमा नहायत करीम नफ्स और प्यास थी। सैयदना अब्दुल्ला बिन जुबैर कहते हैं कि इन दोनों से ज्यादा सखी और साहब कल मैंने किसी को नहीं देखा।
फर्क ये था कि सैयदा आयशा जरा जरा जोड़ कर जमा करती, जब कुछ रकम जो इकट्ठी हो जाती तो बांट देती, और सैयदा आसमा का ये हाल था कि जो कुछ पाती उसको उठाकर नहीं रखती थी, यानी आगे दे देती थी। अक्सर मकरूज रहती थी और इधर उधर से कर्ज लिया करती थी। लोग अर्ज करने लगे, आपको कर्ज की क्या जरूरत है? फरमाती है, जिसकी कर्ज अदा करने की नीयत होती है, अल्लाह उसकी इहानत करते हैं, मदद करते हैं, मैं उसकी इसी इहानत को ढूंढती हूँ। खैरात में थोड़े बहुत का लिहाज न करती, जो मौजूद होता है साहिल की नजर कर देती। एक दफा एक साहिला आई जिसकी गोद में दो नन्हे नन्हे बच्चे थे। इत्तेफाक से उस घर में कुछ ना था, सिर्फ एक छुआरा था, उसके दो टुकड़े करके दोनों में तकसीम कर दिया। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाहर से तशरीफ लाए तो माजरा अर्ज किया। एक दफा साहिल आया, सामने कुछ अंगूर के दाने पड़े थे, एक दाना उठाकर उसके हवाले किया। इसने दाना को हैरत से देखा और कहा, एक दाना भी कोई देता है? फरमाया, ये देखो कि इसमें कितने जर्रे हैं, यानी इसने हताशा की जो है वो आयत की तरफ इशारा था। पर मैं ये अमल मिथकाल ज़र्रतिन खैरुन यरा, तो जो शख्स एक जर्रा बराबर नेकी करेगा उसे देख लेगा। ये उन्होंने कहा कि ये छोटी सी नेकी भी अल्लाह ताला के यहाँ जो है वो लिखी जाएगी। सिदनार से रवायत है कि एक दफा सैदा आयशा ने उनके सामने पूरी 70,000 की रकम अल्लाह के राह में दे दी और दुपट्टा का गोशा झाड़ दिया। सैदा अमीर मुआविया ने 1 लाख दिरहम भेजे, शाम होते होते सब मोहताजों को दे दिए। इतफाक से उस दिन रोजा था। लोनी ने अर्ज की, अफ्तार के सामान के लिए तो कुछ रखना था? फरमाया कि तुमने याद दिलाया होता, यानी उसको तुमने याद ही नहीं था। इसी किस्म का एक और वाक्य है, सैयदना इब्ने जुबैर ने एक दफा 2 बड़ी थैलियों में 1 लाख की रकम भेजी। उन्होंने सबक में रकम रख ली और उसको बांटना शुरू किया। इस दिन भी रोजा से थी, शाम हुई तो लोनी से अफ्तारी लाने को कहा। उसने अर्ज की, उम्मुल मोमिनीन, इस रकम से जरा सा गोश्त अफ्तार के लिए नहीं मंगवा सकती थी आप? फरमाया, अब मलामत ना करो, तुमने उसको क्यों याद नहीं दिलाया? एक दफा और इस किस्म का वाक्य पेश आया, रोजे से थी, घर में एक रोटी के सिवा कुछ ना था। इतने में एक सायला ने आवाज दी, लोंडी को हुक्म दिया कि वो एक रोटी भी इसकी नजर कर दो। अर्ज की कि शाम को अफ्तार किस चीज से कीजिए करेंगी? फरमाया, ये तो दे दो। शाम हुई, किसी ने बकरी का सालन हदयतन बेच दिया। लोंडी से कहा, देखो ये तुम्हारी रोटी से बेहतर है जो चीज अल्लाह ताला ने मेरे लिए बेच दी। अपने रहने का मकान सैयदना अमीर मुआविया के हाथ फरोख कर दिया था, जो कीमत उससे वसूल हुई वो सब अल्लाह ताला की राह में दे दी। सैयदना अब्दुल्ला बिन जुबैर बांझे थे और खाला की नजर में सबसे ज्यादा चहेते थे। वो ज्यादातर खिदमत किया करते थे, लेकिन फियाजी को भी देखते देखते वो भी घबरा गए। कहीं इनके मुंह से निकल गया कि अब इनका हाथ रोकना चाहिए। खाला को मालूम हुआ तो उन्होंने कसम खा ली कि अब कभी भी इब्ने जुबैर से बात नहीं करूंगी, वो मेरा हाथ रोकेगा। हाथ रोकने से बात ये कि वो मुझे आगे जो है वो देने नहीं देंगे। तो सैयदना इब्ने जुबैर जो है वो मुद्दत तक मातूब रहे और आखिर बड़ी मुश्किल से उनको माफ फरमाया, यानी नाराज हो गए कि उनको जो तोहफे थाए दिए जाते हैं वो आगे दे देती हैं। तो इस बिना पर उन्होंने ये चीज कही कि खुद इन्हें रखना होगा, इनका हाथ रोकना होगा, लेकिन उन्होंने कसम खा ली। तो बात यह है कि मतलब उनको दुनिया का लालच ही नहीं था, शौक ही नहीं था कि अपने लिए जो है वो कुछ चीज इस्तेमाल की जाए। वो ये समझती थी कि जो अल्लाह ताला के रास्ते में दे दी वो बच गई, और जो अपने ऊपर लगा ली वो जो है वो खत्म हो गई। तो इसलिए जो है वो कोशिश करते कि हर चीज जो है वो अल्लाह के रास्ते में ही दे दी जाए। दिल में खौफ और खशियत इलाही थी, रकीकु कल थी। हिजरतुल विदा के मौका पर जब निस्वानी मजबूरी से हज के बाद फराइज के अदा करने से माजूरी पेश आ गई, यानी हाइजा हो गई, तो अपनी महरूमी पर बेख्तियार रोने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशफी दी तो करार आया। एक दफा दज्जाल का ख्याल करके इस कदर रक्त तारी हुआ कि रोने लगी। जंगे जमल की शिरकत का वाकया याद आ जाए तो फूट फूट कर रोती। मरजुल मौत ने बाद इज्तिहादी गलतियों पर इस कदर नदामत होती कि फरमाती थी, काश मैं नीस्तो नाबूद हो गई होती। यानी इतना कुछ करने के बावजूद भी अपने छोटे छोटे जो अमाल उनको लगते थे कि गलत हो गया, तो उस पे भी वो नादिम होती और अल्लाह ताला से डरते। तो ये उनका खशियत का एक आप कह लें कि खूबी एक जो है वो नजर आती है, कि वो कितने ज्यादा अल्लाह ताला से डरने वाले थे। और हम में से हम थोड़ा सा अमल कर ले तो हमें लगता है भी बाकी सारे जो है वो गुनाहगार हो गए और हम जो है वो नेक हो गए। जो मोमिन होता है वो उम्मीद और खौफ के बैन बैन होता है। वो अल्लाह ताला से उम्मीद भी रखता है कि अल्लाह ताला मेरा ये अमल कबूल करेंगे, लेकिन दूसरी साइड पे वो अल्लाह ताला से डरता भी है कि मेरा अमल जाया ना हो जाए, रयाकारी ना हो जाए। तो मोमिन जो है वो उम्मीद और खौफ के बैन बैन होता है। एक दफा किसी बात पर कसम खा ली थी, फिर लोगों के इसरार पर इनको अपनी कसम तोड़नी पड़ी, और इसके कफारे में 40 गुलाम आजाद किए। तहम इनके दिल पर इतना गहरा असर था कि जब याद करती तो रोते रोते आंचल तर हो जाती। यानी उसका कफारा भी दे दिया, लेकिन फिर भी अपनी उस गलती पर वो नादिम होती। एक दफा का वाकई, एक साइला उनके पास आई, दो नन्हे नन्हे बच्चे उनके साथ थे। इस वक्त घर में और कुछ ना था, 3 खजूरें थी, वो भी उनको दे दी। साइला ने एक एक खजूर उनके बच्चों को दी और एक अपने मुंह में डाल ली। बच्चों ने अपना हिस्सा खाकर हंसते अपनी माँ की तरफ देखा, माँ ने अपने मुंह से निकाल कर वो भी उन दोनों में तकसीम कर दी।
माँ की मोहब्बत का ये हसरतनाक मंजर देखकर हजरत आयशा जो है वो रोने लगी। इबादत इलाही में अक्सर मसरूफ रहती, चाश की नमाज पढ़ा करती थी और फरमाती थी कि अगर मेरा बाप भी कब्र से उठ कर आए और मुझे को मना करे तो मैं बाज ना आऊँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रातों को उठकर नमाज तहज्जुद अदा करती थी। आपकी वफात के बाद भी इस कदर पाबंद थी कि अगर इत्तेफाक से आँख लग जाती और वक्त पर ना उठ सकती तो सवेरे उठकर नमाज फजर से पहले तहज्जुद अदा कर लेती। एक दफा इसी मौका पर उनके भतीजे कासिम ने पूछा तो उन्होंने दयाफ किया कि फूफी जान ये कैसी नमाज है। फरमाया मैं रात को नहीं पढ़ सकी और अब इसको छोड़ नहीं सकती। रमजान में तरावी का खास एहतमाम करती थी। ज़कवान नाम का एक उनका गुलाम था, वो इमाम होता, सामने कुरान रख कर वो पढ़ता था और आप मुक्तदी होती थी। अक्सर रोजे रखा करती थी और बाज़ रवायतों में है कि हमेशा रोजे से रहती। एक दफा गर्मी के दिनों में अरफा के रोज रोजे से थी। गर्मी और तपश इस कदर शदीद थी कि सर पर पानी के छींटे दिए जाते थे। सिद्दीक अब्दुलरहमान आपके भाई ने कहा कि इस गर्मी में रोजा कुछ जरूरी नहीं, इफ्तार कर लीजिए। फरमाया कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी ये सुन चुकी हूँ कि अरफा के दिन रोजा रखना साल भर के गुनाह माफ कर देता है तो मैं रोजा कैसे तोड़ दूँ। हज की शिद्दत से पाबंद थी, कोई ऐसा साल बहुत कम गुजरता था जिसमें वो हज ना करती हूँ। सैयदना उमर ने अपने अखीर जमाने में सैयदना उस्मान और सैयदना अब्दुल्ला अब्दुलरहमान बिन औफ को अजवाज मुतहरात के साथ हज के सफर में रवाना किया था। हज में इनके ठहरने के मकाम मुकर्रर थे। पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत के ख्याल से मैदान अरफा की आखिरी सरहद नमरा में उतरा करती थी। जब यहाँ लोगों का हुजूम होने लगा तो वहां से जरा हटकर इराक में अपना खेमा खड़ा करती थी। गुलामों पर शफीक थी। एक कसम के कफारा में उन्होंने 40 गुलाम जो है वो आजाद किए थे। आपके कुल आजाद किए हुए गुलामों की तादाद जो है वो 67 है। तमीम के कबीले की एक लौंडी उनके पास थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से सुना कि ये कबीला भी सिदना इस्माइल ही की औलाद में से है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इशारा से इसको आजाद कर दिया। बरीरा नामी मदीना में एक लौंडी थी। इनके मालिकों ने इनको मकातिब किया था, यानी ये कह दिया था कि अगर तुम इतनी रकम जमा करवा दोगी तो तुम आजाद हो जाओगे। इस रकम के लिए उन्होंने लोगों से चंदा मांगा। सैयदना आयशा ने सुना तो पूरी रकम अपनी तरफ से अदा करके उनको आजाद करवा दिया। और फुकारा की आप हस्बे हसीयत एआनत करते, यानी मदद करते फुकारा और अहले हाजत की एआनत उनकी हस्बे हसीयत करनी चाहिए। अगर किसी नीचे तबके का आदमी तुम्हारे पास आता है तो उसकी हाजत उसी के मुताबिक पूरी की जाए, और अगर किसी बुलंद दर्जे का आदमी आता है तो उसके साथ उसकी कदर इज्जत और तजीम का भी ख्याल रखा जाए। सईदा आयशा इस नुकते को हमेशा मद्देनजर रखती थी। एक दफे एक मामूली सा रोटी का टुकड़ा दे दिया, वो चल दिया। इसके बाद एक और शख्स आया जो कपड़े पहने हुए था और किस कदर इज्जतदार मालूम होता था। इसको बिठा कर खाना खिलाया और फिर रुख्सत किया। लोगों ने अर्ज़ किया कि इन दोनों आदमियों के साथ दो किस्म के बर्ताव क्यों किए गए। आपने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इशारा है कि लोगों के साथ उनके हस्बे हसीयत बर्ताव करना चाहिए। यानी कि एक तो गरीब है ना, फकीर है, वो मांग रहा है, उसको इससे फर्क नहीं पड़ता कि उसको दरवाजे में ही कुछ दे दिया जाए या बिठाया जाए। और एक है कि वो मस्कीन कह लें, यानी वो लोगों से सवाल नहीं करता, लेकिन इंतहाई तकलीफ के मौका पर उसे निकलना पड़ा। तो ऐसे शख्स को जो है अगर बिठा कर खिला दिया जाए तो उसकी इज्जत जो है वो भी मजरूह नहीं होती और उसकी जरूरत जो है वो भी पूरी हो जाती है। तो यहाँ पर ये चीज बताई कि किस चीज का भी हमें ख्याल रखना चाहिए। तो देखिए कि इस्लाम कितना खूबसूरत दीन है कि कितनी बारीकी के साथ भी हमें जो है वो रवैयों का तरीका सिखाया जा रहा है। सुभान अल्लाह। पर्दे का एहतमाम करती हूँ बहुत ज्यादा। आयत हिजाब के बाद तो ये ताकीदी फर्ज हो गया था। जिन यहाँ पे हमें मिलता है कि एक बार एक नबीना सहाबी जो है वो आए तो आप तब भी आपने पर्दा किया। उन्होंने कहा कि मैं तो आपको नहीं देख सकता, तो आपने फरमाया कि आप मुझे नहीं देख सकते, मैं तो आपको देखती हूँ। एक दफा हज के मौका पर चंद बीबियों ने अर्ज की अमुल मोमिनीन चलिए हजरत अस्वद को बोसा दे लें। फरमाया तुम जा सकती हो, मैं मर्दों के हुजूम में नहीं जा सकती। यानी इतना ज्यादा जो है वो एहतियात करती थी। कभी दिन को तवाफ का मौका पेश आता तो खाना काबा मर्दों से खाली करा लिया जाता था। एक रवायत से मालूम होता है कि तवाफ की हालत में भी चेहरे पर नकाब पड़ी रख रहती थी। यानी ये हमारे यहाँ जो है ना, ये बात है कि जब हम हज उमरा करने जाएंगे तो चेहरा हम नहीं डांपेंगे, नंगा रखेंगे, तो ये बात नहीं है। उसमें जो रोका गया है ना, वो रोका गया है कि ऐसा नकाब नहीं होना चाहिए जो हम आम रूटीन में भी पहनते हैं, एक तरह से सिला हुआ नकाब है, या जो हम आम रूटीन में हमारा तरीकेकार है वो वाला नकाब उस तरह से नहीं बांधना। लेकिन इसमें यह है कि चेहरा हम डांपेंगे और कोई इस तरह से कपड़ा होगा जो ऊपर से हम आगे कर लें, जैसे घूंघट निकाल लें, ये इस किस्म का तरीकेकार अपनाएंगे और उसके साथ हम चेहरे को जरूर डांपेंगे। लेकिन ये कहना कि चेहरे पे कपड़ा टच नहीं होना चाहिए, तो ये कोई शर्त नहीं है।
बस ये है कि जो आम रूटीन में हम नकाब करते हैं, हमारा तरीके है, हम उस अंदाज से नहीं करेंगे कि हमने बाकी मुंह छुपा लिया, आंखें हमारी नजर आ रही हैं, या फिर जैसे बांध लेते हैं कुछ लोग नकाबी वगैरह, वो उस तरह से नहीं बांधेंगे, लेकिन हम चेहरे को ढांपेंगे, चेहरे कपड़ा जो है वो आगे से ऊपर से लटका के। तो हजरत आयशा जो है वो भी इस तरह से अपने चेहरे को ढांपा करती थी। एक गुलाम को मुखातिब किया था, उसने कहा जब तुम्हारा जर फिदिया इतना अदा हो जाए तो मैं तुम्हारे सामने नहीं आ सकती। इसी तरह से मुर्दों से शरीयत में पर्दा नहीं है, लेकिन आपकी एहतियात इतनी थी कि वो अपने हजरा में हुजरे में सैदा उमर के दफन होने के बाद बेपर्दा नहीं जाती थी। तो ये हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की खास आप कह लें कि खूबियां थी। और हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा को आम औरतों पर इसी तरह फजीलत है जिस तरह सुरीद के खाने को आम खानों पर। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोयाए सादका ने इनके हर्म नबवी में होने की खुशखबरी सुनाई। सैयद आयशा के बिस्तर के सिवा किसी दूसरी उम्मुल मोमिनीन के बिस्तर पर वही नाजिल नहीं हुई। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इनकी जाए रहायश यानी हुजरा में अपना सलाम भेजा। सैयदा आयशा खुद फरमाती हैं कि मैं फख्र नहीं करती बल्कि बतौर वाकया की कहती हूँ कि अल्लाह ने मुझको 9 बातें ऐसी अता की हैं जो दुनिया में मेरे सिवा किसी को नहीं मिली। ख्वाब में फरिश्ते ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मेरी सूरत पेश की। जब मैं 7 बरस की तो आपने मुझसे निकाह किया। जब मेरा सन 9 बरस का हुआ तो रुखसती हुई। जब मेरे सिवा कोई और कंवारी बीवी आपकी खिदमत में ना थी। आप जब मेरे बिस्तर पर होते तब भी वही आती थी। मैं आपकी महबूब तरीन बीवी थी। मेरी शान में कुरान की आयतें उतरी। मैंने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अपनी आंखों से देखा। आपने मेरी ही गोद में सर रखे हुए वफात पाई। इल्मी हैसियत ने से सैयदना आयशा को ना सिर्फ आम औरतों पर, ना सिर्फ उम्मातुल मोमिनीन पर, ना सिर्फ खास खास सहाबियों पर, बल्कि चंद बुजुर्गों को छोड़कर तमाम सहाबा पर फोकियत हासिल है। तिर्मिजी में है सैयदना अबू मूसा अशरी से रवायत है, हम सहाबियों को कोई ऐसी मुश्किल बात कभी पेश नहीं आई कि जिसको हमने सैयदना आयशा से पूछा और उनके पास इसके मुताबिक कुछ मालूमात हमको ना मिली हो। यानी हर सवाल हर मसले का जवाब जो है वो आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से उन्हें मिल जाता था। सैयदना आयशा के बारे में अता बिन अबी रबा कहते हैं कि सैयदना आयशा सबसे ज्यादा फकीहा, सबसे ज्यादा साहबे इल्म और अवाम में सबसे ज्यादा अच्छी राय वाली थी। इमाम जोहरी जो ताबीन के पेशवा थे जिन्होंने बड़े बड़े सहाबा के आगोश में तरबियत पाई थी कहते हैं सैयदा आयशा तमाम लोगों में सबसे ज्यादा आलिम थी। बड़े बड़े सहाबा इनसे पूछा करते थे यानी मसाइल उनसे डिस्कस करते। सैयदना अब्दुलरहमान बिन औफ के साहबजादे सैयदना अबू सलमा कि वो भी जलीलुल कदर ताबी थे कहते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को जानने वाला और राय में अगर इसकी जरूरत पड़े इनसे ज्यादा फकीह और आयतों के शान नजूल और फराइज के मसला का वाकिफ कार्ड सैयदा आयशा से बढ़कर किसी को नहीं देखा। एक दिन सैयदना अमीर मुआविया ने एक दरबारी से पूछा कि लोगों में सबसे बड़ा आलिम कौन है। उसने कहा अमीरुल मोमिनीन आप हैं। उन्होंने कहा नहीं मैं कसम देता हूँ सच सच बताओ। उसने कहा अगर ये है तो आयशा रजी अल्लाह अन्हा। इसी तरह हवारी रसूल सल्लम के लगते जिगर सैयदना अरवा बिन जुबैर का कौल है मैंने हलाल व हराम इल्म और शायरी और तिब में उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा से बढ़कर किसी को नहीं देखा। एक और रवायत में आता है कुरान फराइज हलाल फिका शायरी तिब अरब की तारीख और नसब का सैयदा आयशा से बढ़कर आलिम किसी को नहीं देखा। इसी तरह से मसरूक ताबी रवायत करते हैं कि अल्लाह की कसम मैंने बड़े बड़े सहाबा को इनसे फराइज के मसले दरियाफ्त करते देखा है। और यहाँ से हमें ये बात भी पता चलती है कि सैयदना आयशा जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद तबलीग का काम करती रहीं। तो ये कहना है कि आज औरत की आवाज़ का भी पर्दा है और औरत की बात जो आवाज़ जो है वो मर्दों तक नहीं जानी चाहिए और वो दीन का काम नहीं कर सकती तो ये गलत है। आवाज़ का जो पर्दा है वो इस एतबार से है जैसे गा गा कर पढ़ना या नाजुक बनकर बातचीत करना कि जिससे मकसद दूसरों का जो है वो गुनाह में मुबतला करना हो। तो ये इस दौरान इस तरह लिहाज से अगर हम देखें तो आवाज़ का पर्दा है, लेकिन अगर खैर की बात पहुंचा रहे हैं और अच्छे अंदाज में पहुंचा रहे हैं जिससे लोगों को फायदा होगा खैर पहुंचेगी तो उसमें कोई ममानत नहीं है। पर्दे के अंदर रहकर हम अच्छी बात जो है वो लोगों तक पहुंचा सकते हैं। तो सैयदना आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में हमने थोड़ा सा जाना, तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह इससे आपको फायदा पहुंचा होगा और हमें सैयदना आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में मालूमात जानकर उनसे एक जो हमारी मोहब्बत है वो भी जिंदा हुई। सहाबियात के बारे में हमें ज़रूर बहुत पढ़ना चाहिए, इनकी कुतब जो है वो मिल जाती हैं बहुत डिटेल से और इससे हमें हौसला भी मिलेगा। एक औरत होते हुए हमें पता चलेगा कि हम जो है वो दीनी खिदमत किस तरह से सर अंजाम दे सकते हैं। और सहाबियात जो है वो भी एक औरतें थीं और घर के मामला थीं बाकी सब चीज़ें थी, उसके बावजूद उन्होंने कितना बड़ा रोल प्ले किया कि आज तक उनके नाम जिंदा है। तो
तो हमें भी अपनी ज़िंदगी में कुछ ऐसा कर जाना है कि जिससे लोगों को फ़ायदा हो जाए, और हमारे लिए जो है अल्लाह ताला की हाँ बख्शिश का कोई भी जरिया जो है वो बन जाए, क्योंकि मकसद हमारा यही है, हम अपने रब को राजी कर जाए, उस जन्नत के लिए कुछ अमल करते हैं जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए बनाई है और जिसे रमज़ान में मजीद मुजयन किया जाता है। तो अल्लाह ताला हमें ऐसे अमल करने की तौफीक दें कि हम अपने रब को राजी कर सकें। आमीन। आप कुछ शेयर करना चाहें तो ज़रूर कर लीजिए। कैसा लगा आपको आज का सेशन, तो कुछ भी आप कहना चाहें। आमीन। तो हिदा जाने को मन किया है कि बड़ा असर अंगेज सेशन था।